गाइस अभी हम मोबाइल लैब में बैठे हुए हैं और मोबाइल लैब में ये जो पीसीबी है गाइस, इसका जो है यहाँ पे हैंड फ्री जैक रहता है जिसको आप हेडफोन जैक बोलते हैं। तो गाइस ये जो ईयरफोन जैक है, हेडफोन जैक, ये अभी मैंने इसको उखाड़ा और इसकी मदद से, इसका नाम है हॉट एयर ब्लोवर SMD मशीन। तो गाइस ये जो मशीन है इसी के द्वारा इसको मैंने उखाड़ा है और गाइस ये जो है अभी फिर इसको बैठाने वाले हैं सही से और ये वर्किंग भी करेगा मेरे अंदाज से। तो चलिए गाइस अभी जो है इसको बैठाने का ट्राई करते हैं और बैठाने के बाद आपको दिखाते हैं आगे कि मैंने इसको किस तरह से बिठाया है। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हेडफोन जैक है वो बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे लग गया है और मल्टीमीटर से चेक करने के बाद हमको पता चला कि ये भी बहुत सही से बैठा है अपने जगह पे। जो है जैसे ही पावर दोगे ये वर्किंग करना शुरू हो जाएगा।